हेलो गाइस, मैं आई हूँ अपने टेरिस पे। गाइस, जैसे कि आपको मालूम है, सब्जियों का सीज़न है, सर्दियों का। देखिए, ये मैं पाउच लेके आती हूँ सब्जियों के लिए। ये ज़्यादा महंगा नहीं है, 50 रुपीज़ तक आ जाता है। 10 रुपये, 20 रुपये, 30 रुपये, 50 रुपीज़ तक आ जाती है। ये नागल में है नर्सरी। जिसको लिंक चाहिए बायो में मैं डाल दूँगी, कमेंट्स कर देंगे प्लीज़। और ये इतनी बढ़िया निकलती है कि बीज बढ़िया होते हैं। ये नहीं कि 10 रुपये का है तो बीज ख़राब होगा, नहीं, बहुत बढ़िया बीज है। और आपको किसी तरह की भी खाद चाहिए, आपको कुछ चाहिए, नागल में है। बहुत ही सस्ता है, यहाँ नर्सरी में मंजीत नाम से हैं। और मैं लिंक डाल दूँगी, आप जाके ले लीजिए। कमेंट्स में बताइए ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़। थैंक यू।